वैसे तो ये एकदम सादा सी सब्जी है, लेकिन फिर भी इसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि मुझे पता है ये सोचना कि सुबह क्या बनेगा, शाम को क्या बनाएं, कितना सिरदर्दी होता है। तो आज मेरी फ्रिज में बस ये सब्जियां पड़ी हुई थी, कुछ सेम की फली, आधी कटी पत्ता गोभी, थोड़ी सी पनीर। तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ मिक्स करके बना दें, तो बस उठाई और बना डाली। और हाँ, इसके अंदर मैंने मूंगफली का पाउडर डाला है, वो ज़रूर डालना अगर आप इसे फ्यूचर में कभी ट्राई करो तो। और सबसे मज़े की बात, इस सब्जी को मेरी बेटी ने भी खुश होकर खा लिया, मतलब अच्छी बनी है।